स्वागत है मेरे ब्लॉग में। तो मेरी सबसे पहले तो मैं बताना चाहती हूँ कि मेरी आवाज़ खराब हो चुकी है क्योंकि मैं आई हूँ एक गांव। तो देखिए, पहले गांव दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए, ये है देवट गांव, बहुत ही प्यारा है। तो हम आए थे यहाँ पे कल, क्योंकि यहाँ था मेरी बहन की लड़की का बर्थडे। बहुत तेज बारिश हो रही है, आहा, बहुत ही प्यारी बारिश हो रही है। और ये देखो, दो महारानी अभी सो के उठे हैं। आहा, मजा आ रहा है। बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी और इतनी तेज़ बारिश देवट गाँव में, बहुत ही प्यारी